क्या कहा तूने? लौंडिया जिंदा है? हाँ हाँ गुजरा, रूपा जिंदा है। अकल के साथ साथ तेरी आंखें भी अंधी हो गई हैं गधे। याद नहीं, हमारे सामने पहाड़ की ऊंचाई से गिरी थी वो साली। लेकिन वो बच गई गुजरा। अगर तुझे मेरी आंखों का यकीन नहीं है तो इन दोनों से पूछ ले। हाँ गुजर, वो लौंडिया जिंदा।